सर ज़मीन हिंदुस्तान, अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि दोस्तों जानते हैं कि मैं हूं डॉक्टर आरिफ कुरैशी और आप देख रहे हैं ZRF यूट्यूब चैनल। दोस्तों अभी तक हमारे ZRF यूट्यूब चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें ताकि हर आने वाली नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल पर हाजिर मिले। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं एक बहुत ही बेहतर औषधि। दोस्तों वो औषधि यह है कि अगर आपके कान से ममाद आता है, आपका कान में सुराख है, आपके कान से साए साए की आवाज आती है, या कि आपके कान में पानी चला गया है, कान में फंगल इन्फेक्शन हो गया है, कान में दर्द रहता है, रात रात भर आप सो नहीं पाते हैं, क्या करें? बहुत सारी एलोपैथी ड्रॉप डाल चुके हैं, बहुत सारी कान की दवाइयां आपने डाल ली हैं, लेकिन आपको उससे कोई भी फायदा नहीं मिला। और फायदा उतनी देर के लिए ही मिलता है जब तक कि आपको उसका इस्तेमाल किया, जब तक कि आप की दवा में असर रहा तब तक, उसके बाद फिर वही कंडीशन हो जाती है। दोस्तों कान के हर रोग के लिए बहुत ही बेहतर मैं आपको औषधि बताने वाला हूं दोस्तों, और वो औषधि मिल भी जाएगी और वो आपके स्क्रीन के सामने है मेरे भाइयों। जी हाँ मेरे दोस्तों, वो आपकी स्क्रीन के सामने है और आप वो औषधि देखने वाले हैं और उसके बहुत सारे काम है, लेकिन मैं आपके केवल कान के बारे में ही बताऊंगा और अगर मेरा मन किया तो मैं और भी बहुत सारी चीजें इस पर बखान कर दूंगा। तो दोस्तों अब मैं आपको दिखा रहा हूं, ये जो पौधा आपको दिख रहा है दोस्तों, एक एक करके मैं आपको दिखाऊंगा। ये देख लीजिएगा दोस्तों, ये है इसका पौधा, ये देख लीजिएगा, ये बहुत ही काम की चीज है। ये ऐसे तो बहुत सारे रोगों में काम आती है। अगर आपके गठिया में दर्द हो रहा है, आपके जॉइंट पेन में दर्द हो रहा है, तो आपको इसको गुनगुना कर लेना है और गुनगुना करने के बाद अपने जॉइंट में आपको इस तरीके से बांधकर ऊपर से कपड़ा बांध लीजिएगा। जो मेरे देहात के रहने वाले भाई है, आपका कुछ ही दिनों में यहाँ पर जो यूरिक एसिड जमा हुआ है जॉइंट में, वो धीरे धीरे करके पिघल करके बिना कुछ दवाई खाए निकल जाएगा और आपके हाथ पैर का जोड़ों का दर्द ठीक हो जाएगा। दोस्तों आपके अगर हाथ पैर में जॉइंट में सूजन रहती है दोस्तों, तो भी ये आपको बेहतर कामयाबी देगा। ये देख लीजिएगा दोस्तों, इस तरीके से आपको जॉइंट पर गर्म करके बांधना है दोस्तों। अब इसके बहुत सारे काम है और वीडियो मुझे बहुत छोटी बनानी है, तो चलिए दोस्तों मैं थोड़ा सा इसका फूल भी आपके पास दिखा देता हूँ। उसका फूल किस प्रकार से होता है ये देख लीजिएगा, ये है इसका फूल, ये देख लीजिएगा, यह है इसका फूल दोस्तों। इसे कहते हैं सुदर्शना, यानी कि सुदर्शन चक्र का तो आपने नाम सुना ही होगा। जहां पर सुदर्शन चक्र चल जाता है वहां पर दुश्मनों का विनाश हो जाता है। दोस्तों आप यही सुदर्शना, जहां पर आपके हाथ पैर में कोई भी मर्ज हो, जो मैं आपको बता रहा हूं, अगर आपके कान में मर्ज है तो कान में इसको किस तरीके से डालना है, अगर आपके हाथ पैरों में सूजन है तो वो मैं आपको बता ही चुका हूं दोस्तों। ये है सुदर्शना। जी हाँ मेरे भाइयों, सुदर्शन चक्र। जी हाँ, आप इसका इस्तेमाल कैसे करना है दोस्तों ये भी आप जान लीजिएगा। तो दोस्तों अगर आपके कान में दर्द रहता है, कान बहता है, कान से पीप ममाद आती है, तो इसको आप इस तरीके से ले लीजिएगा और इसको आग में भूंज लीजिएगा। हल्का हल्का जब आग में आप भूंजेंगे दोस्तों, भूंजने के बाद इसको आप इस तरीके से करके इसका रस निचोड़ लीजिएगा। निचोड़ने के बाद वो रस गुनगुना गुनगुना, हल्का सा गुनगुना गुनगुना आपको उसको अपने कान में डालना है दोस्तों, और थोड़ी देर के लिए लेट जाना है। कम से कम 10 से 15-20 मिनट के तक लेटे रहें ताकि पूरा रस पूरे उस क्षेत्र में अपना भ्रमण करके दुश्मनों को खत्म कर सके, उन कीटाणुओं को खत्म कर सके जो कीटाणु आपके कान को तबाह बर्बाद किए हैं, जो कीटाणु आपके कान को बर्बाद कर रहे हैं, जो कीटाणु आपके कान में दर्द पैदा कर रहे हैं, उन कीटाणुओं को खत्म करने की क्षमता है ये सुदर्शने में दोस्तों। ये बहुत सारे मर्जों की दवा है, लेकिन मैं आपको आज इतना ही केवल छोटा सा वीडियो बनाऊंगा। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा आप ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिएगा ताकि किसी गरीब का इसमें फ़ायदा हो सके। दोस्तों अमीर लोग तो बड़े बड़े हॉस्पिटलों में जा करके, बड़े बड़े अस्पतालों में जा करके अपना इलाज करा लेते हैं, लेकिन मैंने इसमें गरीबों को जोड़ रखा है। इसलिए जोड़ रखा है कि बेचारे गरीब 100 रुपये में कमाते हैं मेरे दोस्तों, और उनके इलाज में 1000 खर्च हो जाते हैं। नहीं दोस्तों, इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। कान के समस्त रोग, कान में सूजन, कान का बहना, कान में ममाद, कान से खून आना, कान में पीप आना, कान से कम सुनाई देना, कान में साए साए की आवाज, कान में घंटियां बजना, ये आपकी सभी दूर करने में समक्ष है मेरे दोस्तों। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलता हूं एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए अपने भाई डॉक्टर आरिफ को इजाज़त दें।